मुझे बहुत इंपॉर्टेंट बात पता चली। रोमांस सिर्फ तभी बेहतर होता है जब दो लोग एक दूसरे को अच्छी तरह से फील करते हैं। और मुझे तो तुम्हारा नाम भी नहीं पता, तो किस करना तो बहुत दूर की बात है। अच्छा तो सुनो, अगर तुमने डेविल को मारा डंजी, तो मैं तुम्हारे होठों पर किस सरकार बना दूं, पल को तेरी बार बना दूं। वैसे तो हूँ बादशाह मैं, आज रात तुझे स्टार बना दूं। ऐसा भी काम करा दूं, डांस फ्लोर तेरे नाम करा दूं। घूर के देखे जो कोई तुझको कान